Assalamu alaikum. As you all know, we have just taken up a topic like social institutions, right? Yes, sir. So yesterday, we talked about the social institution and we came to the conclusion that the brief discussions which we had about the social institution, that was the social institution, it is basically a sort of social structure, yes. As we have already discussed it yesterday in the class, right? Yes, sir. So when we are talking in terms of the social structure, we reached on to the conclusion, हमने कल एक conclusion निकाला कि अगर हम एक society की बात करेंगे, एक society which is made up of different parts and those three parts are being entitled as social structure. Right? So when you are talking in terms of these which is social institutions, among them you will be witnessing we are having one social institution that is family, we are having another social institution. Marriage, we are having another kinship, we are having education, we are having politics, we are having religion. Getting my point? So all these many social institutions, they do have a set type of structure, right? अगर हम इनकी बात करेंगे, इनका एक structure होता है. अब आपको कहेंगे कि family का क्या structure होता है? Usually you will witness father, mother, they do have son and daughter. So this is exactly the pattern of family. And then if this is joint family, then there may be the grandfather and grandmother. Are you getting my point? Same way when you are talking in terms of marriage, marriage is also having a set of structure, that is husband and wife. And then they do may be having some, you can say sons as well as daughters. As similar way you will move ahead, you can see that we are having educational system, your schools are there, and those very schools too, they do have a sort of particular structure. And you may be witnessing there may be the principal at the top, then that will be, you can say, followed by there may be lecturers, there may be teachers, there may be, you can say, other subsidiary staff which we do have. So when you are talking in terms of these very social institutions, aapko ek baat samajhni chahiye, jitne bhi social institutions hote hain, inme ek cheez pertinent hai, that there is a set pattern of social structure. Ab wo social structure hypothetical ho या वो सोशल स्ट्रक्चर कंक्रीट हो. अब आपके जहन में एक बात आएगी, सर हाइपोथेटिकल सोशल स्ट्रक्चर क्या होता है, कंक्रीट सोशल स्ट्रक्चर क्या होता है. व्हेन यू आर टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ हाइपोथेटिकल सोशल स्ट्रक्चर, यू मे बी टॉकिंग अबाउट जस्ट लाइक यू डू हैव फैमिली, एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, फैमिली यू आर हैविंग, फैमिली यू डू हैव, एंड द फैमिली इज हैविंग that type of structure which you cannot perceive, which you cannot see. Are you getting my point? Yes, sir. When you are talking in terms of school, school is having a social structure that can be felt. Getting my point? Yes, sir. There will be the principals, there will be the other staff that is having a sort of, you can say, building, something like that. There are multiple aspects which you can carry forward in a particular school. Getting my point? Yes, sir. So, moving ahead, when you are talking in terms of the social institution, number one, this is a set of social structure. And second point which you must know about this, you can say, social institution, it is also a set of social mechanism. Number one, social structure is, so this social institution is a set of social structure and it is a social mechanism. What basically mechanism is? Agar aap mechanism ki baat karenge, mechanism hum kisko kehte? Mechanism usually means something which is performing some function. Are you getting my point? Yes. Mechanism. कोई चीज जिसके जरिए हम कोई काम कराते हैं. It is such type of aspect through which you are doing something or you are performing something. जिसके जरिए आप कोई काम कराते हो. Are you getting my point? Now see, when you are talking in terms of, for example, we said family is a social institution. This is having a structure. You are having father, you are having mother, you are having son, you are having daughter. So that means it is having a social structure. Now let me talk from the perspective of it is social mechanism. It is having a sort of role which is being bestowed that you have to socialize the, you can say, members of your particular family. Are you getting my point? Yeah. So it is also, number one, it is a social structure. Number second, it is a social mechanism. जिसके जरिए आप बहुत सारी जो आपके कामे होती हैं, आपकी works होती है, जो आपको सोसाइटी में करानी होती है, वो काम आप इन स्ट्रक्चर्स के जरिए कराते हो. फॉर एग्जांपल आपकी फैमिली है, फैमिली आपको सोशलाइज करेगी. गेटिंग माय पॉइंट? आपकी मैरिज है, जो भी बायोलॉजिकल नीड है उनको मैरिज क्या कराएगी, फुलफिल कराएगी. आपको रिलीजन सिखाना है, आपके लिए इंस्टीट्यूशन है, रिलीजन आपको रिलीजन सिखाएगा. गेटिंग माय पॉइंट? प्रैक्टिस सिखाएगा, सिंपल सिखाएगा, वैल्यूज सिखाएगा, रिलीजियस वैल्यूज. इसी हिसाब से आपके पास मार्केट है, आपके पास पॉलिटी है. ऑल दोज वेरी सोशल इंस्टीट्यूशन, they are there
with a set of proper plan. That what is proper planning? They have to perform a particular role. Unko ek role perform karna hai. On the basis of that very role, they will be taking care of the members of the particular society, you can say rather. So social institution is number one, it is a social structure. Number second, it is a social mechanism. एक ये social structure होता है, दूसरा ये क्या होता है? Social mechanism. अब question ये है, ये अगर social structure भी हमने माना, इस social institution का family, marriage, kinship, इसका एक structure होता है. Number one, इसके जरिए हम कुछ काम कराते हैं. अब इसके बाद जो main चीज निकलता है, what for this social structure and social mechanism is? इनका society में क्या basic function होता है? बेसिक फंक्शन इनका क्या होता है? इट्स बीइंग सेड दैट दीस वेरी सोशल इंस्टीट्यूशंस ऑल्दो दे आर बीइंग एंटाइटल्ड एज सेट ऑफ सोशल स्ट्रक्चर्स और यू कैन से दे आर सेट ऑफ सोशल मैकेनिज्म दे आर बीइंग बिलीव्ड टू परफॉर्म द फंक्शन ऑफ मेंटेनेंस ऑफ सोशल ऑर्डर ऑफ मेंटेनेंस ऑफ सोशल ऑर्डर. अब इनका जो काम है, अब सुनिए, जो सोशल इंस्टीट्यूशंस होते हैं इनका बेसिकली काम क्या होता है? इनका काम होता है हमारी जो सोसाइटी है इसमें ऑर्डर को क्या करना? मेंटेन करना. इट मींस अगर ये सोशल इंस्टीट्यूशंस हमारी सोसाइटी में नहीं होंगे तब हमारी सोसाइटी में जो आप पीस एंड ऑर्डर देखते हो, जो आप हमारी सोसाइटी में हार्मनी देखते हो, वो पीस एंड ऑर्डर, वो हार्मनी हमारी सोसाइटी में एग्जिस्ट नहीं हो जाएगा. इफ वी डू हैव any sort of peace and harmony, if we are having a sort of social order, कहाँ पे? In our society. That all is because of these very social institutions, and these very social institutions are basically set up social structures or social. In simple words, मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ, हमारी जो सोसाइटी होती है, इस सोसाइटी में हमें क्या काम करना होता है? हमें इस सोसाइटी में सोशल ऑर्डर चाहिए, हमें ये सोसाइटी में पीस चाहिए, हमें ये सोसाइटी में हार्मनी चाहिए, हमें ये सोसाइटी को प्रोग्रेसिव बनाना है. इस प्रोग्रेसिव बनाने के लिए सोसाइटी का कौन सा मैकेनिज्म इंप्लीमेंट होता है जो हमारी सोसाइटी में सोशल ऑर्डर लाता है, हार्मनी लाता है, पीस लाता है? इट इज बीइंग सेड दैट हमारे पास एक स्ट्रक्चर होता है, हमारे पास एक मैकेनिज्म होता है. उस स्ट्रक्चर एंड मैकेनिज्म को हम नाम देते हैं होते क्या है? बेसिकली ये होती है फैमिली, ये होती है मैरिज, ये होती है किनशिप, ये होता है रिलीजन, ये होती है पॉलिटी, ये होता है मार्केट. सो मेन काम क्या है इनका? दे हैव टू ब्रिंग सोशल ऑर्डर. नाउ क्वेश्चन अराइजेस, अब हम मान लेते हैं ये जो सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं, इनका काम है सोसाइटी में क्या लाना? सोशल ऑर्डर. ये कैसे लाते हैं? ये एक स्ट्रक्चर है, एक मैकेनिज्म है, इसको इंप्लीमेंट करते हैं सोसाइटी में क्या लाते हैं? लेकिन अगर हम बात करेंगे इस सोशल ऑर्डर को लाने की, इसके पीछे सोसाइटी कौन सा पैटर्न इस्तेमाल करती है? इट इज बीइंग सेड दैट दीस वेरी सोशल इंस्टीट्यूशंस दे आर ब्रिंगिंग द सोशल ऑर्डर विद इन द सोसाइटी बाय मेंटेनिंग द बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल्स. बाय मेंटेनिंग द बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल्स, इंसान के पास एक बिहेवियर होता है, उस बिहेवियर को ये क्या काम करते हैं? उसको मेंटेन करते हैं, उसका ये टेक केयर करते हैं, या यू कैन से बाय गवर्निंग द बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल. अब थोड़ा सा यहां पे देखिए, एक इंसान होता है, एक इंसान के पास अगर आप लोग देखेंगे, इसके पास एक सेट ऑफ बिहेवियर होता है. मैं सुबह उठा, मुझे चाय पीनी है, मुझे खाना खाना है, मुझे कॉलेज आना है, मुझे घर वालों के साथ बात करनी है, मुझे अपना जो भी कोई असाइनमेंट है, चाहे वो जॉब करता हो चाहे वो जॉब नहीं करता हो, हर एक इंसान का डेली बेसिस पे एक बिहेवियर होता है. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? हाउ यू बिहेव, व्हाट इज बेसिकली बिहेवियर? बिहेवियर मीन्स जब भी आपके सामने कोई काम आता है, उस काम को आप कैसे निभाते हो, दैट इज बिहेवियर. जस्ट लाइक मैं आपके साथ, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, दिस इज बिहेवियर. मैं हाथों को मूव कर रहा हूं, दिस इज बिहेवियर. सेम वे एक इंसान जब सुबह उठता है, शाम तक जब वो सोने के लिए चला जाता है, हर कोई इंसान सोसाइटी में पर्टिकुलर तरीके से क्या करता है? बिहेव. क्या करता है? और इस बिहेवियर को करते करते बात को समझेंगे, जरूरी बात है जो आपको समझनी. जब हम इस बिहेवियर को अवॉइड करते हैं, हम इस बिहेवियर को मैनेज करते हैं, कभी कभार हमसे क्या होता है? हमारा ये जो बिहेवियर होता है, ये हमें मजबूर करता है कुछ गलत काम करने के. कभी कभार अगर हमने नॉर्म्स को फॉलो नहीं किया, अगर हमने प्रैक्टिसेस को फॉलो नहीं किया, अगर हमने वैल्यूज को फॉलो नहीं किया, अगर हमने कस्टमर्स को फॉलो नहीं किया, हमारा जो बिहेवियर है, हम डाइवर्ट हो जाएंगे सोसाइटी के पैटर्न से. बात समझ आ गई? तो जब हम डाइवर्ट हो जाएंगे, सोसाइटी में एबनॉर्मल्स आ जाएगी.
सोसाइटी में डिसहार्मनी आ जाएगी, सोसाइटी में ऑर्डर खत्म हो जाएगा, बात समझ आ गई, सोसाइटी में क्राइम्स बढ़ जाएंगे, सोसाइटी में जो आजकल आप देखते हो थेफ्ट्स होती है, सुसाइड होता है, अलग अलग किस्म की प्रॉब्लम्स, डिप्रेशन के बच्चे शिकार है, ड्रग एडिक्शन हमारी सोसाइटी में हो रहा है, तो ये जो चीजें बढ़ती जाएंगी। लेकिन सोसाइटी के पास अपना एक मैकेनिज्म है, सोसाइटी के पास अपना एक स्ट्रक्चर है, इस मैकेनिज्म इस स्ट्रक्चर के जरिए सोसाइटी क्या काम करते है, ये इस ऑर्डर को मेंटेन करने की, अब मेंटेन कैसे करते, क्वेश्चन ये है, जो भी इंसानों का बिहेवियर है ये उसको गवर्न करती है, ये चीजें को फैमिली मैरिज किनशिप रिलीजन ये एक इंसान के बिहेवियर को गवर्न करती है। अब आपको मैं ये समझाता हूँ कैसे गवर्न करती है। आप फैमिली से सुबह निकले, आपके माँ बाप आपको बोलते हैं बेटा चोरी नहीं करनी है, मान लो आपका इंटेंशन है चोरी करने का, लेकिन आपकी फैमिली ने बोला चोरी, आपके बिहेवियर को किसने कंटेन किया, आपकी फैमिली ने, बात समझ आ गई। इसी हिसाब से हर एक इंसान को डिजायर्स होती है लाइफ में, एक इंसान ए पर्सन में ट्राई टू फुलफिल द डिजायर्स इन एन इलीगल मैनर। अगर आप बात करेंगे इस मैरिज की, मैरिज एक इंसान को अपना पार्टनर देता है जिसके जरिए एक इंसान को बोला जाता है आपकी जितनी डिजायर्स है आप उनको लीगल तरीके से रिलीजियस पर्सपेक्टिव में उनको अवॉइड। इसी हिसाब से आप रिलीजन की बात करिए, हमें बोला गया है जन्नत जहन्नम का कांसेप्ट एज अ इस्लाम इज कंसर्न, डू व्हाट यू नीड टू डू, व्हाट यू नीड नॉट टू डू, व्हाट इज राइट व्हाट इज रॉन्ग व्हाट इज गुड व्हाट इज बैड, इन सभी चीजों को जब आप देखते हो, ये सभी चीजें जो मैंने यहां पे मेंशन किए, ये सोशल इंस्टीट्यूशंस, अगर आप इनका काम देखेंगे, इनका काम डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एक इंसान के बिहेवियर को क्या करना है, एक इंसान जो सुबह घर से निकलता है, अगर आप बात करेंगे जितने भी मेरे सोशल इंस्टीट्यूशंस आपको कवर कराए, हम फैमिली की बात करेंगे, मैरिज किनशिप पॉलिटी एजुकेशन लॉ रिलीजन सोसाइटी दिस मार्केट, ऑल दीज आर सोशल इंस्टीट्यूशन, मोर देन 5, 6, 7, 8, 9 यू कैन काउंट देम अप, हर कोई सोशल इंस्टीट्यूशन इस इंसान पे फोकस करता है, इसका जो बिहेवियर है वो क्या होना चाहिए, वो गवर्न होना चाहिए, ये एक पाथ से डाइवर्ट ना हो। अगर ये पाथ से डाइवर्ट हो गया, उस पाथ से डाइवर्ट होने की वजह से ये किसी किस्म की कोई एबनॉर्मलिटी सोसाइटी के लिए क्रिएट कर सकता है। तो जब हम इनका काम देखेंगे जितने भी ये सोशल इंस्टीट्यूशन है, इन नर्सर आप ये चेक करिए, अगर आप लोग अभी पीसफुली क्लास में बैठे हो, इट मीन आपका बिहेवियर गवर्न किया गया है, आप सोशल ऑर्डर को अबे कर रहे हो, इस सोशल ऑर्डर को लाने में रोल फैमिली ने प्ले किया है। Although you are unmarried, चले मैरिज का इंस्टीट्यूशन में यहाँ पे खारिज कर देता हूँ, बट आपके साथ रिलीजन अटैच्ड है, आपके साथ जो है किनशिप अटैच्ड है, ये सभी इंस्टीट्यूशन मिलके आपको अवॉइड बना रहे हैं। अगर आप क्लास में हो, आपको चुपचाप बैठना है, आपको कोई यहाँ पे न्यूसेंस क्रिएट, जो अभी मेरे क्लास में अगर आपका बिहेवियर गवर्न हुआ है, इस बिहेवियर को गवर्न करने में ये सोशल इंस्टीट्यूशंस अपना रोल प्ले कर रहे हैं। अगर जो हम बाहर जाते हैं, हम मार्केट में चलते हैं, मेजॉरिटी ऑफ बॉयज एंड गर्ल्स सिविल विंटेज वो चोरी नहीं करते हैं, वो गलत कामों में इंगेज नहीं होते, कुछ पर्सन है, कुछ प्रपोर्शन सोसाइटी का है जो क्राइम करता है, जो डिवेंट्स है, जो डेलिक्वेंट्स है, लेकिन मेजॉरिटी जो है मेजॉरिटी डिवेंट्स नहीं है, मेजॉरिटी जो है मेजॉरिटी डेलिक्वेंट्स नहीं है, उनके पीछे अगर हम ये देखेंगे माइनॉरिटी है, माइनॉरिटी में ये प्रॉब्लम है, लेकिन मेजॉरिटी जो लोग हैं वो बिल्कुल सोशल ऑर्डर को अवॉइड कर रहे हैं। अब अगर हम देखेंगे ऑटोमेटिकली उनके अंदर ये सोशल ऑर्डर कौन डाल रहा है, उनका बिहेवियर नॉर्मलाइज कौन कर रहा है, उनको नॉर्मैलिटी पे कौन रख रहा है, उनसे क्राइम्स का जो आइडिया है कौन बाहर निकाल रहा है, इनडायरेक्टली आपके जहन में एक बात आ जानी चाहिए, हमारी सोसाइटी में एक मैकेनिज्म है, एक स्ट्रक्चर है, चाहे आप उसको देखें या ना देखें, चाहे वो एब्स्ट्रैक्ट है या कंक्रीट है, उसका काम है इस इंसान के बिहेवियर को कंट्रोल करना। जब इसका बिहेवियर कंट्रोल होता है, इस सोसाइटी में क्या आता है, सोशल ऑर्डर आता है। सो दिस इज ऑल अबाउट द कंसेप्ट ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशंस।